अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। वेल्डन बिल्डर्स के प्लेटफॉर्म से आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि मैं कंस्ट्रक्शन के बारे में आपको अपडेट देता रहता हूँ, तो आज आप देख सकते हैं कि कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो लास्ट वीडियो डीपीसी तक थी और डीपीसी से बाद का जो काम है वो स्टार्ट हो चुका है। तो कंस्ट्रक्शन की वीडियो मैं ऐसे समझा रहा हूँ कि जिस बंदे को ज़ीरो एक्सपीरियंस हो काम का और फर्स्ट टाइम वो घर बनाना चाह रहा है, तो उसको इतना नॉलेज हो कि वो तू मेरे से प्यार करती है या नहीं करती, ये बता दे तू बस। सारा नॉलेज मतलब रखता हो कि घर कैसे बनता है, उसके क्या क्या स्टेप हैं, किस तरह बनाना है और क्या क्या सेफ्टी के एलिमेंट हैं। तो डीपीसी तक मैंने सारा समझाया था कि डीपीसी कैसे होती है, नीचे कितनी खुदाई करनी पड़ती है, लैंड किस तरह की है, सोइल टेस्ट की रिपोर्ट क्या है, वाटर टेस्ट क्या चीज़ें क्या है, जितना भी डीपीसी का काम है वो सारा मैंने लास्ट वीडियो में डिटेल में बता दिया था। डीपीसी के बाद का जो काम है, डीपीसी होने के बाद सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट स्टेप है वो आपने बिटू फ्लेक्स बोलते हैं, ये जो काली लुक का डब्बा होता है, ये आपने लानी होती है। और ये ला के सारी बुनियादें पहले साफ़ करनी होती हैं अच्छी तरह से। कहीं पे कोई मिट्टी वगैरह है, कोई भी कचरा है, उसको अच्छी तरह से साफ़ करके फिर उसके ऊपर ब्रश के साथ ये सारा बिटू फ्लेक्स का जो डब्बा है इसके ऊपर लगाना होता है। उसके बाद उसके ऊपर एक प्लास्टिक की शीट लगानी होती है। ये इसका मकसद यही होता है कि जो नीचे ज़मीन से नमी उठेगी, जो ईंटों में नमी आएगी, वो बुनियादों से ऊपर ना जा सके, डीपीसी के लेवल से ऊपर दीवारों में ना जा सके, नीचे नीचे ही रहे। और ताकि कल को जो है घर के अंदर नमी ना आए और कोई पेंट वगैरह ख़राब ना हो। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट काम है डीपीसी के फ़ौरी बाद जो आपने देना होता है। जैसे कि आप ये वीडियो में देख सकते हैं कि जहाँ पे भी चुनाई हो रही है उसके नीचे शीट लगी हुई है और उसके नीचे वो लुक भी लगी हुई है। तो ख़ैर, जब ये काम जब हो जाता है उसके बाद आपने चुनाई स्टार्ट करनी होती है। मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि जो डीपीसी तक का काम है ना, ये थोड़ा टाइम लेता है और ये बड़ा बारीकी का काम होता है, क्योंकि उसके बाद आपने सिंपल जो नीचे है उसी के ऊपर आपने चुनाई स्टार्ट करनी होती है। कोई ख़ास चेंजिंग नहीं होती, वही चीज़ होती है। तो डीपीसी से नीचे जो है वो जो आपने बनाया है थ्रू आउट एट द एंड उसी के ऊपर तक एज़ इट इज़ चुनाई स्टार्ट हो जाती है। तो खैर, चुनाई का जो लेवल है वो आपने 7 फुट तक चुनाई करनी होती है। 7 फुट चुनाई करने के बाद कॉलम बीम का काम होता है, जो कि आप देख सकते हैं इसमें कॉलम और बीम का काम किया हुआ है सारा। कुछ की शटरिंग लगी हुई है, कुछ के भी लगनी रहती है। तो ये 7 मरले का घर है 30-60 का, और इसका अब तक के लिए सबसे बड़ा 7 मरले के हिसाब से टीवी लॉन्च है, जो कि मतलब कह लें कि इतना बड़ा टीवी लॉन्च डिज़ाइन में होता नहीं है। जो नॉर्मली लोगों ने बनाया होता है वो किसी ने 12x16 का है, किसी का 14x16 का है, या किसी का 14x18 का है। इससे बड़ा टीवी लॉन्च नहीं होता, ना बना सकते हैं लोग। तो बेसिकली जगह सबकी 30-60 होती है। काम जो है वो आर्किटेक्ट का है, आपकी अपनी समझ का है कि आपको किस तरह की चीज़ चाहिए और डिज़ाइनिंग आपने किस तरह रखनी है। तो इस घर में पार्किंग इतनी बड़ी है कि 2 वीगो डाले आराम सुकून से खड़े हो सकते हैं। 16.5 बाई 20 का इसका गैराज है, जो कि 7 मरले के हिसाब से काफ़ी बड़ा गैराज है। ड्राइंग रूम भी इसके साथ, उसके साथ उसका अटैच वाशरूम की स्पेस भी दी हुई है। और उसके बाद अभी आप देख सकते हैं कि ये कॉलम बीम की जो है वो शटरिंग ओपन हो चुकी है और आज ये चुनाई भी कर रहे हैं। तो गर्मी इतनी शदीद है कि 1 मिनट जो है ना वो खड़ा होना बहुत मुश्किल है इस गर्मी में। और मज़दूरों की हिम्मत है कि जो इतनी शदीद गर्मी में काम करते हैं और रिस्क हलाल कर रहे हैं। और बड़ा बहरहाल बहुत मुश्किल काम है इतनी शदीद गर्मी में कंस्ट्रक्शन करवाना भी और कंस्ट्रक्शन करना भी। तो 7 फुट के बाद मैंने बताया कि कॉलम और बीम होते हैं। कॉलम और बीम जहाँ जहाँ आपकी ज़रूरत है, जहाँ जहाँ दिया गया है, वहाँ वहाँ सारा रखना पड़ता है। नॉर्मली जब 2 घर साथ जुड़े हों तो लोग ये साइडों के जो कॉलम है ना ये भी खा जाते हैं, इसको नहीं देते कि डबल दीवार है, खैर है कुछ नहीं होता। लेकिन ये एक स्ट्रक्चर की मजबूती के लिए आपको देना पड़ता है। ये जो घर बन रहा है ये फॉर सेल पर्पस बन रहा है, इसलिए एक एक स्टेप एक एक चीज़ मैं आपको वीडियोज़ में दिखा रहा हूँ, ताकि कल को कोई भी बंदा अगर घर ख़रीदने आता है तो उसके पास सारी चीज़ों का सबूत हो कि ये घर कैसा बन रहा था, इसमें कंस्ट्रक्शन कैसी हुई है और क्या सूरत हाल है, क्वांटिटी मटेरियल की और क्वालिटी कैसी हुई है। तो एफ ब्लॉक में काफ़ी सारे घर जो हैं वो पिछले 1 वीक में स्टार्ट हुए हैं। मतलब इस गली के अंदर खाली 3 घर शुरू हुए हैं और अभी 2 और होने लगे हैं, जहाँ पे ये बजरी और रेत पड़ी है लेफ़्ट साइड में ईंटों के साथ, यहाँ पे भी 2 घर अभी स्टार्ट होने वाले हैं। तो प्लाट जहाँ पे फॉर सेल ना होने के बराबर है, कोई अवेलेबिलिटी नहीं है इस टाइम। लेकिन यह है कि घर जो हैं वो लोग बना रहे हैं फॉर सेल पर्पस भी और रहने के लिए भी। तो अच्छी जगह है, पानी की सहूलत भी है, पानी भी डेली आता है, बिजली भी है, सिक्योरिटी भी है, पार्क भी है, मिनी कमर्शियल भी है, सारी चीज़ें बेसिक जो हैं वो मौजूद हैं।
तो आप देख सकते हैं 7 फुट की जो कॉलम बीम है, उसके बाद वो चुनाई ऊपर जो है वो 3-3 फुट की स्टार्ट हो चुकी है। चुनाई जो है, कोशिश तो हमारी यही है कि आज के दिन में ही ये चुनाई सारी कंप्लीट हो, लेकिन बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं, फोर्स नहीं कर रहा लेबर को, क्योंकि गर्मी बहुत शदीद है और इनकी हिम्मत है कि इस गर्मी में काम कर रहे हैं। मेरे लिए तो 5 मिनट भी खड़ा होना यहाँ पे बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन बहरहाल काम हो रहा है तो उसमें नज़र रखनी पड़ती है, और काम आपके सामने जिस तरह का हो रहा है। तो इसमें मैं आपको पहले इसके क्या कहते हैं, नक्शे के बारे में भी थोड़ा समझा दूं कि आप इसका नक्शा किस तरह बन रहा है, और आप अपने 30-60 के हिसाब से जिस तरह की भी आपको डिज़ाइनिंग पसंद है बन जाती है, कोई मसला नहीं है। नॉर्मली 7 मरले में नीचे 2 कमरे ही लोग बनाते हैं, इसमें आप 3 बनाना चाहेंगे तो आपकी टीवी लॉन्च की जगह कंप्रोमाइज़ होगी, टीवी लॉन्च आप नहीं बना सकेंगे ठीक से, जगह ही नहीं बचेगी। इसी तरह अगर आप ड्राइंग के साथ डाइनिंग रखते हैं तो फिर भी टीवी लॉन्च की जगह जो है वो ज़ाया होती है। तो 7 मरले में जो एक आइडियल साइज़ है या लेटेस्ट साइज़ है, डिज़ाइन है सॉरी, जिसमें आपको सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं, वो इसी तरह का डिज़ाइन है, क्योंकि डाइनिंग का इतना कोई ख़ास इस्तेमाल नहीं होता कि उसको 7 मरले में दिया जाए। 10 मरले में डाइनिंग समझ आता है, 7 मरले में 30-60 में इतनी जगह ही नहीं होती कि आप उसमें डाइनिंग की स्पेस भी रखी जाए। अगर बनाएंगे भी तो बहुत छोटा सा डाइनिंग बनेगा, उससे बेहतर यही है कि आप टीवी लॉन्च में या ड्राइंग के साथ एक स्पेस दे दें कि फ्यूचर में अगर आपने उसको डाइनिंग के तौर पे भी यूज़ करना चाहें तो आप टेबल रख के उसको यूज़ कर सकते हैं। तो कंस्ट्रक्शन के साथ साथ मैं आपको बाकी ब्लॉक्स की भी डिटेल बताता जाता हूँ। इस टाइम ये एफ़ ब्लॉक है जिसकी सारी डिटेल मैंने बताई है, और एफ़ ब्लॉक एक अच्छा सेक्टर है। एफ़ ब्लॉक के साथ ही थोड़ा सा आगे जाएँ तो ई ब्लॉक है, और ई ब्लॉक जो है ये सारा का सारा कनाल का सेक्टर है। इसमें सिर्फ एक ही साइज़ है और वो एक कनाल है, 50 बाय 90 कनाल का साइज़ है। कीमत की बात करें तो 2.5 करोड़ से लेके 4 करोड़ तक रेट है ई ब्लॉक में एक कनाल का। एफ़ में जो पहले देखा है आपने, वहाँ पे 7 मरला अच्छा प्लाट इस टाइम 1 करोड़ 60 से 170 तक जा रहा है, लेकिन अवेलेबिलिटी ज़ीरो है। इसी तरह ये सामने अब आपको जो नज़र आ रहा है ये आई ब्लॉक है, जिसमें 7 मरले की कीमत तकरीबन 170 से लेकर 175 तक है सही प्लॉट की, और 10 मरले की कीमत जो है वो तकरीबन 155 160 से लेके 2 करोड़ 60 लाख रुपए तक कीमत है इस टाइम। और ये मेन डी मरकज़ है जो कि गुलबर्ग का मेन कमर्शियल है रेजिडेंशिया का, जिसको हर तरफ से लिंक है। इसके इर्द गिर्द के जो सेक्टर हैं यही गुलबर्ग के सबसे महंगे सेक्टर हैं, जिनमें सी एफ आई ई जे ये 5 सेक्टर आते हैं। अगेन लोकेशन के हिसाब से प्राइसेस हैं, बहुत फ़र्क है। एक ही सेक्टर के अंदर एक प्लाट के साइज़ में 1 करोड़ रुपए का फ़र्क आता है। जैसे आई में 10 मरला मैंने बताया, एक 55 एक 60 का भी है और 2 करोड़ 60 लाख का भी है। इसलिए ये लोकेशन जो है ना ये मैटर करती है प्लाट की, और कंडीशन किस तरह की है, सॉलिड है या फिलिंग है, ये चीज़ें भी मैटर करती हैं। तो खैर, जो आपको इस टाइम अपने सामने बिल्कुल नज़र आ रहा है एरिया, ये लेफ़्ट साइड सारा जे ब्लॉक है और राइट साइड सारा सी ब्लॉक है। जे ब्लॉक में 3 साइज़ हैं, 7 मरला 10 मरला और कनाल। इसी तरह सी ब्लॉक है, इसमें काफ़ी सारे साइज़ हैं, 5 मरला 7 मरला 10 मरला 12 मरले और एक कनाल। ये 5 किस्म के साइज़ हैं जो कि सी ब्लॉक में इस टाइम मौजूद हैं। सी ब्लॉक काफ़ी एक्सटेंड हो चुका है और काफ़ी बड़ा सेक्टर बन चुका है इस टाइम, और अच्छा सेक्टर है, ये भी सॉलिड एरिया है। इसमें वो फिलिंग वगैरह फ़िलहाल जो जितना एरिया आपको डेवलप नज़र आ रहा है इस साइड पे फिलिंग वगैरह नहीं आती, ये सॉलिड एरिया ये ऑलमोस्ट सारा। और क्या कहते हैं, 5 मरले की बात करें तो 5 मरला सिर्फ़ और सिर्फ सी ब्लॉक में जिसमें पोजेसन है, जो कि आप देख सकते हैं ये पीछे जो छोटे घर बन रहे हैं 5 मरले के हैं ये। और यहाँ पे प्लाट की कीमत डेवलप पोजेसन प्लाट 5 मरले का 90 लाख से लेके 1 करोड़ 10 तक चला गया है। वीडियोस अगर आप बैक टू बैक देख रहे हैं तो आपको फ़र्क पता लग रहा होगा कि 6 महीने पहले क्या प्राइस थी और इस टाइम प्राइस कहाँ जा रही है। तो डेवलप प्लाट गुलबर्ग में चाहे वो किसी भी एरिया में, अगर वो प्लाट में वैसे कोई फॉल्ट नहीं है, फिलिंग नहीं है, स्लोप नहीं है, सही है, लेवल प्लाट है, तो उसकी कीमत ना कभी कम होती है और ना कभी रुकती है। क्योंकि वो जो पिछले 5-6 साल से मैं खुद देखता हुआ आ रहा हूँ, क्योंकि मुझे 6 साल हो गए गुलबर्ग में काम करते, तो डेवलप प्लाट की कीमत नहीं गिरी कहीं पे भी। कुछ जगहों पे प्राइसेस रुकी हुई हैं, कोई ख़ास बढ़ी नहीं है, क्योंकि उनकी मेन असेस जो है वो बननी रहती है। जैसे टी वी आर एम ब्लॉक हैं, ये 4-5 ब्लॉक ऐसे हैं जिनकी कीमत काफ़ी अरसे से रुकी हुई है, कोई ख़ास राइज़ नहीं हुआ वहाँ पे। तो वहाँ पे मतलब साल का 5 लाख रुपया 4 लाख रुपया 5 लाख रुपया बड़ी मुश्किल से राइज़ होता है। लेकिन ये जो एरिया है यहाँ पे हफ्ते में 5 लाख रुपये रेट राइज़ हो जाता है। जब क्लाइंट आता है तो चीज़ ही कोई नहीं होती आगे। तो ये एरिया जो आपको मैं 5 मरले के बारे में बता रहा था, राइट साइड पे ब्लैक घर जो है ये 7 मरले का, और बाकी जितने नीचे घर आपको नज़र आ रहे हैं सारे के सारे 5 मरले के हैं, जिसमें 1 2 3
3 3 6 और 2 8 घर जो हैं वो इस टाइम तक बन चुके हैं। और ये कोई 1.5 साल पहले एरिया लॉन्च हुआ था सारा 5 मरले का, और इस टाइम आपके सामने पोजीशन है। 5 मरले का सबसे पहला घर जो है ये दूसरी गली में वाइट वाला जो है ये बना था, और ये बिक भी गया है। अब जो है फर्स्ट गली के अंदर जो है ये पहला घर जो आप देख रहे हैं, जिसके सामने गाड़ी खड़ी है, ये वाला घर फॉर सेल है और डायरेक्ट ओनर है। घर अच्छा बना हुआ है, अगर कोई 5 मरले में इंटरेस्टेड है तो मिल सकता है, और 1 to 1 डील ओनर के साथ हो सकती है। इसके अलावा 7 मरले के प्लाट इस एरिया में जहाँ ये घर बना हुआ है ब्लैक वाला, यहाँ पे आपको जनरल प्लाट मिल जाएगा कोई एक 35-40 तक, जो सॉलिड लेवल प्लाट होगा। घर से आगे वाला जो एरिया है इसमें कुछ 4-5 प्लाट फिलिंग एरिया में आते हैं, उसके बाद फिर जगह ठीक हो जाती है। तो अगेन अगर फिलिंग वाला होगा तो एक 15 का प्लाट होगा, और एक सॉलिड प्लाट होगा तो एक 40 का होगा। दोनों एक ही गली के प्लाट हैं और साथ साथ जुड़े हुए हैं, तो कीमत में इतना फ़र्क है। तो इसलिए क्लाइंट अक्सर ऑनलाइन जो है ना वो कंफ्यूज हो जाता है, उसको समझ नहीं लगती कि एक एक ही गली में मतलब आसपास प्लाट हैं, 2-2 3-3 प्लाट छोड़ के हैं, तो कीमत में इतना फ़र्क क्यों है। तो वहाँ पे क्लाइंट डाउट कर रहा होता है जो सही चीज़ बता रहा है उसके ऊपर, कि भाई तुम कीमत ज़्यादा दे रहे हो, मुझे सस्ता मिल रहा है। और अक्सर केसेस में लोग धोखा खा भी जाते हैं। तो ये एरिया जी 5 मरले में न्यू कटिंग, जिनकी गलियां अभी सिर्फ कटिंग में आई हैं, प्रॉपर बनी नहीं हैं, इनमें भी बड़ा देख समझ के लेना पड़ता है। इसमें भी 2 गलियां फिलिंग वाली हैं और 2 सॉलिड हैं। तो ये 5 मरले की सी की सारी ब्रीफिंग होगी। इसके बाद ये वाला घर है जी, बड़ी कोशिश की थी ड्रोन को एफ ब्लॉक से यहाँ तक पहुँचाने में कि सिग्नल ना ड्रॉप हो, लेकिन असल में नीचे से खड़े होकर उड़ा रहा था तो सिग्नल ड्रॉप हो रहे थे इसके। तो ये वाला घर है जी जिसके बारे में बात कर रहा हूँ, फॉर सेल है। ये भी ब्रांड न्यू बना है और जस्ट अभी कुछ अर्सा पहले ही कंप्लीट हुआ है, ज़्यादा देर नहीं हुई इसको। इस कार की कीमत जो है वो 2 करोड़ 80 लाख रुपये है। बाकी ओनर जाने आप जाने, दोनों सामने बैठ के डील कर सकते हैं, इससे ज़्यादा सीधी डील नहीं हो सकती। ये सी ब्लॉक की पुरानी गली है जी, 50 फुट की ये गली है, और इस गली की खास बात यह है कि इसके दोनों साइडों पे जो प्लाट हैं उनके आगे रैंप काफ़ी बड़ा है, 18 फुट के रैंप हैं इनके आगे। बड़ी गाड़ी XLI GLI जो है आराम सुकून से आप इसमें खड़ी कर सकते हो बाय रैंप पे, इतनी जगह इसमें है। और ये गली भी बड़ी है, 50 फुट की है, प्रॉपर कारपेट है। और इसके राइट साइड पे जो आपको एरिया नज़र आ रहा है ये सारे 12 मरले के घर हैं, जो कि एक ही लाइन है सीधी थ्रू आउट एंड तक। उसके सामने जो है ये सारा कनाल है, और कनाल के सामने ये लेफ़्ट साइड पे कमर्शियल का एरिया जो भी खाली प्लाट पड़ा हुआ है, और राइट पे ये पार्क है सारा। और पार्क के इर्द गिर्द जितना भी एरिया आपको अब नज़र आ रहा है ये सारा का सारा कनाल का है, जिसकी कीमत तकरीबन 2 करोड़ 60 से लेके 3.5 करोड़ रुपये तक कीमत है इस एरिया में कनाल की। और इसके सामने जो आपको एरिया नज़र आ रहा है ये बी ब्लॉक है, जिसका सारा एरिया डेवलप जो है वो स्टार्टिंग में सिर्फ कनाल का है, बाकी सारा बी ब्लॉक नॉन डेवलप पड़ा हुआ है। बी ब्लॉक बहुत बड़ा सेक्टर है, लेकिन सिर्फ आप कह लें कि 20% अभी डेवलप है, 80% अभी रहता है बी ब्लॉक का, क्योंकि काफ़ी अरसे से रहता है। अब इसकी डेवलपमेंट की अनाउंसमेंट तो है कि होगी, लेकिन कब होगी ये आप और हम सारे मिल के देखेंगे। लेकिन अनाउंसमेंट बड़ी पक्की की है जी कि हमने काफ़ी सारी ज़मीन यहाँ पे ले ली है। ज़मीन तो परचेज़ हुई है, वो तो गाँव वालों से भी कंफर्म हुआ है, मैंने पूछा भी था काफ़ी बार। लेकिन डेवलपमेंट कब स्टार्ट होगी ये अभी कोई फ़िक्स डेट मिली नहीं है। अनाउंसमेंट उन्होंने यही की थी जी कि हम ईद के बाद करेंगे। अब छोटी ईद के बाद तो अभी तक नहीं हुई, लेकिन बड़ी ईद के बाद देखते हैं शायद हो जाए। बी ब्लॉक के साथ ही ये राइट साइड पे जो एरिया देख रहे हैं नॉन डेवलप है। ये सारा एरिया मैप से बाहर है, जो लेफ़्ट राइट दोनों तरफ जहाँ पे गाँव की आबादी है। और ये सारा डी मरकज़ का ओवरऑल व्यू है जो आप इस टाइम देख रहे हैं। लेफ़्ट साइड पे जो आपको नज़र आ रहा है, एक मिनट, लेफ़्ट साइड पे जो है ना वो ब्रिज स्टेशन है गुलबर्ग का जो, और ये डी मरकज़ ये काफ़ी हाइट वाली जगह है जहाँ से वापसी हो रही है इस टाइम। तो मुश्किल होता है गाड़ी भी और ड्रोन दोनों चीज़ें एक साथ चलाना लेकिन यह है कि मैनेज करता हूँ। अभी इतनी ट्रैफिक नहीं है अभी फ़िलहाल, गुजारा चलता है दिन के टाइम। सुबह के टाइम और शाम के टाइम जो है ना वो 2 टाइम रश काफ़ी हो जाता है गुलबर्ग में अब। लेकिन यह है कि बड़ी बड़ी सड़कें बनी हुई हैं, कोई स्पीड ब्रेकर नहीं है, कोई ब्लॉक नहीं है, जिसकी वजह से आराम सुकून से बंदा अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच जाता है। और हार्डली जो इस डी मरकज़ से बाहर इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे तक का डिस्टेंस है वो आप कह लें कि 6.5 से 7 किलोमीटर है, 7 किलोमीटर है कम से कम यहाँ डी मरकज़ से बाहर मेन तक। और जो टाइम है, अगर आप 80-90 की स्पीड से जाते हैं तो आपको हार्डली जो है वो 6 से 7 मिनट लगते हैं, और अगर आप 40 की स्पीड में जाते हैं तो आप 10-12 मिनट में पहुँचते हैं। तो बहरहाल बड़े मज़े की ड्राइव है, साफ़ सुथरी सड़कें हैं और अच्छी सोसाइटी की डेवलपमेंट हुई हुई है। रेजिडेंशिया पे बस अभी फोकस चाहिए, और क्योंकि ग्रीन बहुत अच्छा बना हुआ है, रेजिडेंशिया में अभी डेवलपमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और उसकी रीज़न ये है कि प्लाट कोई नहीं है और
क्लाइंट बहुत ज़्यादा आ रहा है हमारे पास डेवलप प्लाट का, और डेवलप प्लाट की अवेलेबिलिटी मरकज़ के नज़दीक बिल्कुल ज़ीरो है इस टाइम, कोई काम का प्लाट उस एरिया में नहीं आ रहा। तो ये सामने आप जो बिल्डिंग्स देख रहे हैं ये ड्रीम हाइट्स है, और ये राइट साइड पे सारा ए ब्लॉक है जो आप इस टाइम आप वीडियो में देख रहे हैं। ए ब्लॉक में जो साइजेज़ हैं वो 7 मरला, 10 मरला, कनाल और 2 कनाल के प्लाट हैं। और ये शुरू वाला जो एरिया है ये 60 बाई 100 के प्लाट हैं जिसमें आप 4 दीवारी देख रहे हैं। ये एरिया भी बहुत अच्छा है। अच्छा जी, यहाँ तक सारी ब्रीफिंग मैंने कर दी है, और वीडियो कुछ दिन से नहीं आ रही थी, उसकी रीज़न आपके सामने ही है, हालात किस तरह के बने हुए थे। और वीडियो ज़्यादातर मैं ड्रोन से बना रहा होता हूँ, तो हालात आपके सामने हैं, जो जंग का माहौल बना हुआ था। एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिव था, ये नहीं जैसे मैं ड्रोन उड़ाता तो इधर ही आके बम गिरता ऊपर तो इसलिए जो है उसको अवॉइड किया, और दिल भी नहीं कर रहा था असल में, जंग देखने में ज़रा ज़्यादा मज़ा आ रहा था। तो बहरहाल अल्लाह का शुक्र है, पाकिस्तान ने इज़्ज़त से जो है वो सारा मामला हैंडल किया है, और मुंह तोड़ जवाब भी दिया है, और आर्मी के लिए जो है ना वो दिल में और इज़्ज़त बढ़ गई है। तो पाकिस्तान जिंदाबाद। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।